हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग दोस्तों। ये देखिए 8 इंच का पाइप है GI का जो फिटअप हो रहा है। नीचे ऊपर क्लिट लगा हुआ है और इसमें 4 mm का गैप रॉड मेंटेन किया हुआ है, इसलिए इसमें आर्गन रूट है। तो आर्गन रूट में 4 mm तो अनिवार्य है। ये देखिए बहुत बड़ा लाइन है जो सपोर्ट के ऊपर से आया है और देखिए बिल्कुल सीधा लाइन है हमारा ये। और ये देखिए फिटर साहब हैं जो फिटअप कर रहे हैं GI लाइन को। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।